Which camera you want us to look in? Center. Ready. So we have with us super singers Palak Mushal, Palash, and Wasim Akhtar. Guys, welcome. Thank you so much. Excited for the show, all three of you? Really excited, really looking forward. The response has been amazing so far. As soon as the concert got announced on social media, I've been getting so many messages, so many wishes. So really, really looking forward to the concert. Mm-hmm. Palash, what about you? I'm really excited too because there will be surprises for the people. I'm going to play keyboard with Mahed Chinnani, going to play guitar, going to sing a song. So going to do lots of masti on the stage. And of course, itna pyar pure saal diya hai. हमारा ये टाइम है आप सभी को वापस प्यार लौटाने का। वसीम भाई, you are also associated with this initiative. Yes. What do you want to say about it? I'm just small person for part of this, but these two beautiful people over here, they're captain of the ship. Whatever question, just ask to them only. Okay. Yeah, please. Vaseem Bhaiya has organized the whole concert, which is happening at Phoenix Market City, Khulna, on 29th of March. So he's the main organizer of the show. Palash, we have always seen that, you know, jab concerts hote hain, so you have to be a little bit cautious, you know, ab kitne kya kya songs play karenge, wo ek kafi important rakhta hai, wo ek important aspect. How do you relate to this thing, both of you actually? We have been rehearsing with our band, we've been performing with our band always, so here also in Mumbai we'll be performing with the same band, and we have designed some special sets specially for Mumbaikars. Obviously, I'll be singing my own songs and the songs which are sung by other singers as well, which are my favorites. Also, there has been this special request list from the well-wishers and supporters who call themselves Palkians on social media. So they've been suggesting the songs which I should incorporate in my set of list. And Palash will be singing his own songs. He'll be singing Party To Banti Hai, Musafir. There's a very special and surprising act for the people. I think some of you know about this special talent that he has. He plays Casio keyboard with his chin, head and knee, and he'll be performing that. He'll be doing that live on 29th. So that's a special item in our show. Latest. What do you want to say about it? So we have done like more than 1,000 shows. So it's not nervous at all, but yes, whenever we perform for the heart patients. So it's always a special thing for us because at the end of the day, it's all about satisfaction. It's more than a Grammy award or anything because we are performing for children over there who are waiting for us, you know. So yeah, it's always being special. This initiative, you know, for the kids, for the heart patients, ye kis tarah se journey start hua? I wanted to know this. It all started with my singing simultaneously. When I started singing, I was 2.5 years old, and at a very early age, I got this realization that this talent that I got from God is not only a talent, it's not only an art, it's not only a profession or a career, but it's a very, very big power through which I can literally save life. And I think वो intention बहुत लोगों के मन में होती है, but हम दोनों खुशनसीब हैं कि हमें वो application करने का मौका मिला, उसे action में तब्दील करने का मौका मिला, because जब हम 7 साल के थे तब से concerts करते आ रहे हैं, 18 साल हो गए हैं इस mission को आज, and अभी तक 1402 बच्चे operate हो चुके हैं, there are still 422 patients in our waiting list. हमेशा से यही मानते आ रहे हैं कि बहुत सारे लोग हैं जो हमसे ज़्यादा talented हैं, बहुत सारे लोग हैं जो हमसे ज़्यादा मेहनत करते हैं, बट हमें अभी तक इतना प्यार, इतना सपोर्ट, इतनी ब्लेसिंग्स मिली है. हम दोनों के करियर जो कि बहुत अलग अलग हैं, लेकिन हम दोनों को अपनी जर्नी में बहुत सारा प्यार मिला है. इतनी कम समय में इतनी सारी गाने मिल जाना, मैंने कभी नहीं सोचा था ऐसा पॉसिबल हो पाएगा. जब भी कोई गाना आता है वो हिट हो जाता है. आई थिंक इट्स जस्ट बिकॉज ऑफ द ब्लेसिंग्स ऑफ द किड्स वी बीन सिंगिंग फॉर. सो ये सोच आई थिंक हर किसी के मन में होती है, किसी के काम आए. जैसे कि जब हम ट्रेन में सफ़र करते हैं, आप सब ने देखा होगा कि कुछ लोग अपना शर्ट उतार कर ज़मीन साफ़ करते हैं पैसे कमाने के लिए. या कड़कती ठंड में जब हमारे पास शॉल स्वेटर होते हैं, बहुत सारे लोग फुटपाथ पर सो रहे होते हैं जिनके पास पहनने के लिए इनफैक्ट कपड़े भी नहीं होते. सो जब मैं छोटी थी, ये सारी चीज़ें हर
किसी की तरह मैंने भी देखी, मैंने भी महसूस की. हमेशा से ये लगता था कि काश कुछ ऐसा ज़रिया मिल जाए जिसके थ्रू मैं मदद कर सकूँ. एंड भगवानी आवाज़ दे दी, सिंगिंग टैलेंट दे दिया जिसके थ्रू ये पॉसिबल हो पाया. सो या जोली जोली फील बेस्ट. हाँ जी बिल्कुल, जैसा दीदी ने कहा इत्तफाक रखता हूँ मैं भी. एंड एट द एंड ऑफ द जैसे दीदी ने कहा है, वो खुशी जो एक मिलती है बच्चों की मुस्कान देख के. एंड यस, बहुत सारे अच्छे कंपोजर्स हैं, सिंगर्स हैं हमसे बेहतर है, लेकिन हम लोगों को चांस मिला. मेरा पहला गाना मिला था जब मैं 17 साल का था. सो ये ऑल अबाउट दोस ब्लेसिंग्स, आई थिंक इट्स जस्ट ब्लेसिंग्स, सो दैट इन व्हाट आई बिलीव. ओके, वसीम भाई क्या कहना चाहेंगे आप अबाउट दिस पर्टिकुलर इनिशिएटिव, यू नो, एक तरह से आर्ट पेशेंट्स की हेल्प हो रही है ये कंसर्ट के साथ साथ, एंड यू नो इट इज गोइंग टू कम देयर गोइंग टू जस्ट गिव इट टू देम. व्हाट डू यू फील अबाउट इट? एक्चुअली जब मैं फर्स्ट डे मिला था, मैंने सबसे अभी थोड़ी देर पहले यही कहा कि जब मैं फर्स्ट डे मिला था तो आई वॉज फीलिंग वेरी प्राउड ऑन दिस पीपल के सोशल सर्विस कर रहे हैं. जैसे हम जर्नलिस्ट होते हैं ना, वो लोगों के लिए कुछ ना कुछ करते हैं, अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं अपनी लाइफ से उनके लिए. तो मैंने सोचा, एक तो सपना था मेरे दिल में कि मैं कुछ कर पाऊँ अगर मैं कुछ कर सका तो शायद 4 या 5 साल पहले मैंने सोचा था ऐसा. आई फाइनली वी आर हेयर एंड वी आर डूइंग कॉन्सर्ट 29th फॉर ऑल हार्ट पेशेंट्स. तो फाइनली what's going on in the professional scene? A lot is happening. Just the next day of my concert, Baagi 2 is releasing, and Baagi 2 ka Mundeya is getting a lot of appreciation and love. So really, really excited. Uske baad 218 gaane hain jo release hone wale hain. हर एक दिन एक नया गाना रिकॉर्ड हो रहा है, टचवुड. अभी द वॉइस इंडिया किड्स ख़त्म हुआ, द शो आई जज्ड, अनदर शो आई एम डूइंग नाउ. सो बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं, बहुत एक्साइटिंग प्रोजेक्ट्स आई एम वर्किंग ऑन. सो जोली जोली एक्चुअली कांट वेट टू शेयर विद यू ऑल. I'm really excited with my projects which are upcoming, because after Musafir, post Musafir, my recent song which was sung by Atif, I've got some great projects. The next film will be starring John Bhai, John Abraham. So I'm really excited for to make you hear all the songs which are coming. So guys, finally jo viewers hame dekh rahe hain unko kya kehna chahenge about the concert which is going to happen on 29th of March, something in your own little words for all of you? Sabse pehle to thank you so much hamesha itna zyada support karne ke liye, itni sari blessings dene ke liye, itna pyar dene ke liye. Ummeed karte hain ye pyar hamesha barkarar rahega. And 29th March ko Mumbai mein hum dono perform karne ja rahe hain, Palak Palash Live in Concert at Phoenix Market City, Kurla. एंड अगर आप चाहते हैं कि हम आपसे चाहते हैं मिलना, अगर आप भी हमसे मिलना चाहते हैं, सो प्लीज़ कम इन सी आर कॉन्सर्ट, जॉइन अस एंड हैव अ ग्रेट टाइम. और लास्टली एक बात ये कहना चाहूँगा कि लोग शोज के बारे में जो हमने अनाउंस किया था तब से लेकर के अभी तक डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है ये, कि इसको हैंड टू हैंड जो है लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं. इसके बारे में चर्चाएं हो रही हैं कि ऐसा भी हो सकता है. पलक पलाश ने किया है ऑलरेडी, हम सब सारे मीडिया फ्रेटर्निटी में मालूम है लोगों को, लेकिन एक जो प्लेटफॉर्म था लोगों में अवेयरनेस दिलाना कि ये भी हो सकता है और ऐसा होता है. बहुत सारे सिंगर्स होते हैं जो गाने गाते हैं, लेकिन ये किसी अलग कॉज के लिए होता है. सो दिस इज़ रियली स्पेशल. और खुशी की बात ये है कि टिकट हाउसफुल है, और अगर कोई इसका पार्ट बनना चाहता है तो एक कॉन्टेस्ट है जो क्विज़ है, पलक अगर आप बताना चाहें. वो कॉन्टेस्ट अबेंड हो चुका है. अभी आपको पता चला है, ब्रेकिंग न्यूज़. वो कॉन्टेस्ट आज 12 बजे तक था, एंड थोड़ी देर में ही हम लोग विनर्स अनाउंस करने वाले हैं. 5 विनर्स हैं जिन्हें स्पेशल पासेस मिलने वाले हैं कॉन्सर्ट के. सो चलो विनर्स के लिए भी बिग थैंक्स. थैंक यू सो मच. हाँ सोलो चुके Global Advertiser for innovative outdoor solutions. Global as a company
It has never compromised on its service, quality and commitment. And that is the reason our clients do keep on coming again and again to us for our service. The mission of the company is to rise on the graph of betterment for every campaign handled by us. Sir, आपकी फिल्म द ग्रेट लीडर आ रही है, इस पर कुछ रोशनी डालिए। रोशनी लीडर के साथ अपने आप चलती है, और हम क्या रोशनी डालेंगे उसके ऊपर। एक बहुत ही अच्छा विषय है इस फिल्म का, महिलाओं के प्रति जो है समाज में आजकल और कई गांवों में, कई क्षेत्रों में अत्याचार होता है, उनको बढ़ावा नहीं दिया जाता। इसी के दायरे में ये कहानी बनी गई है। हीरो के पिता की भूमिका हम निभा रहे हैं और हमारी पत्नी जया जो है वो हमारी पत्नी का रोल कर रहे हैं। तो ये एक हिंदी वर्जन है, तो मुझे बड़ा गर्व है कि मैं इस फिल्म में काम कर रहा हूँ। द ग्रेट लीडर फिल्म के निर्माता दीपक सावंत हैं, जो पिछले 45 वर्षों से आपके मेकअप आर्टिस्ट हैं। लोग जानना चाहते हैं कि शूटिंग पर दीपक सावंत आपकी नज़र में मेकअप आर्टिस्ट होते हैं या निर्माता? ये मेकअप आर्टिस्ट पहले मेकअप हमारा करते हैं, उसके बाद ये निर्देशक बन जाते हैं। इस फिल्म की सफलता के लिए आप दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे? ग्रेट लीडर जो है वो जा करके देखें, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको पसंद आएगी और आपको सराहनीय लगेगी। दीपक जी की फिल्म के लिए ग्लोबल एडवर्टाइजर्स ने बहुत सपोर्ट किया है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? हाँ, जिन लोगों ने इनको सपोर्ट किया है उनको हम धन्यवाद देते हैं, और इसी तरह उनको सहायता बनी रहे ताकि ऐसी फिल्मों का प्रचार हो, और उनको हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं और अभिनंदन और स्नेह और आदर। ग्लोबल एडवर्टाइजर फॉर इनोवेटिव आउटडोर सॉल्यूशंस।